Good morning, everyone. I welcome you all on behalf of Purna Jyoti Education and Rehabilitation Society. Our today's speaker is Dr. Neha Sharma. She did her master's from Punjab Agricultural University, Ludhiana, in Human Development and Family Relations and topped the program. She completed her PhD program with a UGC fellowship from College of Home Science, Punjab Agricultural University, Chandigarh. Then she started her career as an assistant professor in Kanya Mahavidyalaya, Jalandhar, and currently she is working in Department of Human Development and Family Relations in Government Home Science College, Chandigarh. She is also heading various prestigious positions in the college. The most significant one is being the in charge of Chaitanya Laboratory Nursery School. Furthermore, she is also well known for her innovations and creativity in the institution. Her research interests include positive psychology, well-being and happiness, genetics, psychological and environmental influences on happiness, morality and moral judgment, and parenting practices. She has presented and published papers in various international and national conferences, seminars, and journals. She has also written a resource book on early childhood care and education. She has won many best paper awards in the field of development psychology during international conferences. She was awarded appreciation certificates each year for her innovative contributions in various areas. We are really delighted by your presence in this webinar. Now I'm handing the mic to you, ma'am. Kindly begin your lecture. The foremost, thanks are due to Dr. Satish, jinke saath mera abhi kuch hi time pehle collaboration hua, aur I got to know about a kind of person he is. He's been very generous, though I have been reading all the books which he has been publishing. So thank you so much, Satish sir, for inviting me, aur mujhe itna apne yogya samjha कि मैं ये वेबिनार को लीड कर सकूं, सो आई एम रियली थैंकफुल टू यू एंड देन ऑल द पार्टिसिपेंट्स हु आर प्रेजेंट हियर. आज संडे है तो मुझे ये ज़रूर एक्नॉलेज करना है सबको कि हफ्ते में एक ही छुट्टी होती है, वो भी आपने मुझे मेरी इस रिक्वेस्ट को स्वीकार किया कि मैं आऊं और संडे को आपका समय ले सकूं. सो आप सबको एक्नॉलेजमेंट देना मेरी तरफ से बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है. थैंक यू सो मच, बिकॉज अगर आप सुनने वाले नहीं होंगे, अगर श्रोता ही नहीं होंगे, तो बोलने का कोई तात्पर्य नहीं है. यू नो आई एम नथिंग विदाउट द पीपल हु आर गोइंग टू लिसन टू मी फॉर अनदर वन आवर और सो. सो आई एम वेरी थैंकफुल एंड आई ड्यूली एक्नॉलेज योर प्रेजेंस हियर ऑफ ईच वन ऑफ यू. Thanks are due to Ms. Nupur, who on a very short notice could make for this seminar to be here. Thank you, Nupur. So I think जो भी मैं आज आपके बारे में बात करने वाली हूँ, happiness के बारे में बात है. युगों युगों से, जब से ये संसार बना भी नहीं था तब से योगी थे या कोई भी living organism जब भी आया, तो ये युगों पुरानी बात है. खुशी की, खुशी सबके लिए इंडिविजुअलिस्टिक है. ये कोई ऐसा टॉपिक नहीं है जो हम ग्रुप को सोच सकते हैं कि अगर इसको इस चीज में से खुशी मिलती होगी तो दूसरे को भी मिलती होगी, राइट? हो सकता है कि मुझे एक पर्टिकुलर चीज में खुशी मिलती है तो दूसरे को नहीं मिलती होगी. बहुत ही सब्जेक्टिव फिनोमिना है ये, ऑलराइट? एंड व्हेन आई टॉक ऑफ हैप्पीनेस, so whatever all little I knew about this field, I have been working on it since I was a doctorate student long time back. So it's been 15 years nearly I've been working in this area, and whatever little I know I'm going to share with you all. So of course you can provide your feedback at the later stage. Satish sir, I would like to share the presentation, please. So if anybody could help me in madam that. You can share from present now button. Should I go to entire screen or window? Window. Yes,
ओके अब विंडो में देखने के बाद आपको अपना पीपीटी है जो ओपन किया होगा वो बट दिख रहा होगा। वहां पे सर शेयर और कैंसिल आ रहा है, नहीं, एक आप सेकंड ऐसा में। करिए, सॉरी, आप मैडम ऐसा कीजिए, पीपीटी को ओपन एक कीजिए सेकंड। मिनिमाइज करके, और उसके बाद फिर यहाँ से प्रेजेंट नाउ जब करेंगे तो आपका विंडो का जो एक जो आइकॉन है वहाँ पर दिखेगा, पीपीटी का आइकॉन दिखेगा फोल्डर जैसा, उसको आप क्लिक करेंगे तो वो शेयर हो जाएगा, उसके बाद शेयर बटन ब्लू हो जाएगा। ओके, इट्स देयर। थैंक यू सर। इट्स सो वर्किंग, आई होप हाँ इट्स या विजिबल। हाँ, सो शुड आई इट्स पुट इट लोडिंग, ऑन इट्स स्लाइड शो? इट्स लोडिंग, 1 मिनट, या इट्स विजिबल नाउ, यू कैन शो इन फुल स्लाइड मोड। इज इट ओके सर? इट इज विजिबल बट नॉट इन फुल स्लाइड मोड। So I think I should keep it on that mode only. ओके ओके फाइन, इट्स Yeah. नो इशू। इट्स विजिबल मैडम, योर पीपीटी इज Sir. विजिबल, योर वॉइस इज क्लियर एंड लाउड, सो यू कैन स्टार्ट प्लीज। एक्चुअली मेरे को ना ये इस पे नहीं आ रहा है। मैं इज इट फाइन इफ आई शो इट लाइक दैट बिकॉज इट्स विजिबल इन दिस मोड ओनली? इट्स विजिबल मैडम, नो इट्स ओके, या इट्स फाइन। सो द टॉपिक ऑफ टुडेज डिस्कशन इज कंटेम्पररी पाथवे टुवर्ड्स हैप्पीनेस। सो मैं एक चीज आप सबको बोलना चाहूंगी कि हम जैसे पैंडेमिक की बात कर रहे हैं, पिछले 1.5 साल से हम लोग सफर कर रहे हैं, लेकिन अगर मैं इसमें आपको एक चीज क्लियर करूं कि हम सब स्ट्रेसफुल सिचुएशन में है, राइट? वी आर ऑल आर फेसिंग स्ट्रेस एंड वी आर एट द अनहैप्पी स्टेट ऑफ माइंड। अगर हम दुखी हैं तो हम उसका जो कारण है उसको पैंडेमिक को बता रहे हैं। मैं बहुत सिंपल शब्दों में रखूंगी इस विषय को और आपके कॉन्ट्रीब्यूशंस जो भी आपके मन में है हम उसको बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन बहुत ही सिंपल वे में मैं आपको छोटी छोटी चीजें ऐसे बताऊंगी जो आपके दिमाग में, जो आपका नर्वस सिस्टम उसको एक बार जोड़ेंगी कि ऐसा होता है और हर रोज हम इन चीजों के साथ डील करते हैं, चाहे सिचुएशन पैंडेमिक की होती चाहे नहीं होती। जिंदगी में हर दिन हम क्या चीज की आशा रखते हैं? हमें एक ही आशा होती है और वो है खुशी की आशा। दैट टुडे आई वॉन्ट माई डे टू बी हैप्पी। एवरी मॉर्निंग व्हेन आई गेट अप आई फील वेरी होपफुल दैट ओ इट्स अ न्यू डे, इट्स अ ब्राइट डे अगेन। एंड व्हाट वी ऑल एस्पायर, हम पूजा करते हैं, हम बच्चों के लिए कमाते हैं, हम बच्चों को पढ़ाते हैं ताकि उनको अच्छी नौकरी मिले। ये सब किसके लिए करते हैं? ये सब हम खुशी के लिए करते हैं। अल्टीमेट गोल जो है, क्योंकि ह्यूमन बींग्स का, वो हैप्पीनेस है। तो चाहे सिचुएशन पैंडेमिक की हो चाहे नहीं हो, हमारी जिंदगी में जी हमें कोई ऑब्जेक्टिव अचीव नहीं होता एट द राइट पॉइंट ऑफ टाइम तो हम दुखी होते हैं। तो हमारी जो प्रायोरिटीज हैं वो हमारी लाइफ स्टेजेस की तरह हर रोज बदलती हैं। जैसे जैसे हमारी लाइफ स्टेजेस बदलती हैं वैसे वैसे हमारी प्रायोरिटीज भी बदलते हैं। हमें नींद अच्छे से आ जाए वो हमारी भी है, लेकिन अभी जब हम बड़े होते हैं, जैसे हम काम भी कर रहे हैं, तो हम उस पैटर्न को थोड़ा डिले कर देते हैं कि चलो अभी खाना नहीं बन पा रहा, अभी नहीं हो पा रहा, बाद में दे देंगे। लेकिन एक छोटे बच्चे के साथ आप ऐसे नहीं कर सकते। उसका अगर समय है खाने का तो आप, वो नहीं तो चिल्लाएगा, वो परेशान होगा, वो रोएगा। तो माँ का भी सबसे पहला क्या रहता है बच्चे के प्रति कर्तव्य, कि वो उसको अगर भूखा है तो खाना दे। लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होते हैं खाना तो हमें जरूर खाना है, बट वो हमारी प्रायोरिटी नहीं रहता एकदम। हम कहते हैं कि वी आर अर्निंग फॉर व्हाट वी आर अर्निंग,
We are earning for our families, we are earning for the food, we are earning good, but is it true? क्योंकि आजकल जैसा हम लोग यहाँ पे सारे academicians, psychologists और different backgrounds के लोग हैं, but मेरा एक सवाल आप सबसे है कि क्या जो आज हम काम भी कर रहे हैं, क्या उस काम ने हमें समय दिया है कि हम अपने परिवारों के साथ बिता पाए? स्ट्रक्चर ही ऐसा आ गया. अगर आप टीचिंग में भी हैं तो पूरा दिन, अगर पेंडेमिक था तो टीचर एक ऐसी या साइकोलॉजिस्ट एक ऐसी कॉम थी हमारे देश में, ना सिर्फ हमारे देश में बल्कि ग्लोबली, इफ आई टॉक ऑफ ग्लोबल यू नो स्टेटस. सो टीचर्स वर ऑल द टाइम वर्किंग. सो व्हेन वी टॉक ऑफ आवर प्रायोरिटीज की हमारी ना तो हमारे पास खाना खाने का समय है प्रॉपरली कि हम खा पाए, आराम से खा पाए, ना हमारे पास लोगों के साथ स्पेंड करने का समय है जो हमें, जो हमारे बहुत इम्पोर्टेंट लोग हैं जिनके लिए हम कर रहे हैं, कमा रहे हैं और मुशक्कत कर रहे हैं अपनी जिंदगी में. सो हमारी प्रायोरिटीज डिफरेंट स्टेजेस पे बदलती रही हैं, चाहे वो फैमिली के बात हो, रिश्तों की बात हो. एक समय आता है जब हमारे रिश्ते इंपॉर्टेंट होते हैं, प्रॉब्ली ड्यूरिंग द टाइम ऑफ मैरिज. यू आर गेटिंग इन टू न्यू फैमिली, आप नए परिवारों में जाते हैं, उसके बाद बच्चे का जन्म होता है तो वो रिश्ते बहुत अहम बन जाते हैं. एक टाइम पे करियर, जब आप कॉलेज में पढ़ रहे हैं, यूनिवर्सिटीज में जा रहे हैं, आप स्किल ओरिएंटेड कोर्सेज कर रहे हैं और उसके साथ साथ आपका करियर के साथ साथ आपका माइंड में फाइनेंसिस भी चल रहे हैं कि मुझे कितना सैलरी मिलेगा. आप करियर को इसीलिए बना रहे हैं ताकि आप अच्छे से कमा पाए, आप पढ़ ही इसीलिए रहे हैं ताकि आप अच्छे से, आपको अच्छी सैलरी पैकेजेस मिले जिससे आपका घर चल सके और आपकी नीड्स पूरी हो सके और उससे आपको अल्टीमेटली खुशी मिले, राइट? पावर, पावर. अगर हम कभी जिंदगी में नीचे गिरते हैं तो अच्छे दोस्त जो होते हैं, अच्छी संगत जो होती है, वो हमें फिर प्रोत्साहित करती है कि नहीं, वी आर विद यू इन, इफ यू नीड एनीथिंग we are going to be there with you, so go for it. हमें वो पूरा प्रोत्साहन देते हैं, but दोस्तों का किस टाइम पे प्रायोरिटी होना जिंदगी में, ये अहम होता है. क्योंकि हम कई बार कहते हैं कि यंग लोग हैं, किन से दोस्ती होनी चाहिए, कैसे उनके दोस्त होने चाहिए, ये बहुत निर्भर करता है. देन प्यार, प्यार तो हमें हर स्टेज पे चाहिए, यू नो, बट हाँ, हमारे प्यार के जो एक्सपेक्टेशन है दूसरे लोगों से, उसके जो मेन सोर्स हैं वो चेंज हो जाते हैं. इंसान जब छोटा होता है, माँ बाप चाहिए, फिर दोस्त चाहिए, भाई बहन चाहिए, टीचर्स का एप्रिसिएशन चाहिए, उसी को हम प्यार के रूप में मानते हैं. बड़े हो जाते हैं तो फिर शादी होती है, तो फिर से वो प्रोसेस, विशेष साइकिल स्टार्ट होता है कि हम, हमारा हस्बैंड है या वाइफ है, हमें प्यार चाहिए, हमें एप्रिसिएशन चाहिए. ये किसे नहीं चाहिए, ये सबको चाहिए. ये एक पावर है, जो एक मोटिवेशन है, जो हम जिससे हम इनकरेज कर सकते हैं दूसरों को कि वो और अच्छा करें, यू नो. और उसके बाद चाहे बच्चे होते हैं, बच्चों को भी उतना ही चाहिए जितना पेरेंट्स को चाहिए, पेरेंट्स को भी उतना ही चाहिए जितना बच्चों को चाहिए. सो चाहे वो लिविंग बींग्स के साथ हो, चाहे वो नॉन लिविंग बींग्स के साथ हो, प्यार है तो जिंदगी है, राइट? वी ऑल हियर दैट. देन हेल्थ, हेल्थ इज इंपॉर्टेंट पैरामीटर. बट वेन वी आर वर्किंग, कई बार बच्चे 16-16 घंटे पढ़ रहे होते हैं, हॉस्टल्स में पढ़ रहे होते हैं, पढ़ाई कर रहे होते हैं, तो उनकी प्रायोरिटी उस वक्त हेल्थ नहीं होती, उनकी पढ़ाई, उनकी प्रायोरिटी होती है कि चल यार मैं ये बाद में खा लूंगा, पहले मैं ये वाला चैप्टर फिनिश करूँ. बड़े हैं तो अगर फीमेल है, फीमेल ऑफ द हाउस, उसको उतना ही न्यूट्रिशन चाहिए जितना वो बाकियों को दे रही है. लेकिन एक फीमेल घर में जब होती है, अगर वो वर्किंग वुमेन भी है चाहे नॉन वर्किंग वुमेन भी है, उसके दिमाग में सबसे पहले दूसरों की सेहत का चलेगा, अपनी सेहत की प्रायोरिटी उसकी सबसे एंड में होगी. ऑलराइट, जबकि उसे ये अच्छी तरीके से पता है कि अगर मेरी सेहत सही नहीं रहेगी तो मैं परिवार को कैसे देखूंगी. बट वो इस चीज का आभास उसको तब होता है जब उसके अपनी हेल्थ में इश्यूज आने लगते हैं, और कई बार हेल्थ में इश्यूज भी आते हैं तो इट्स बाय दैट टाइम व्हेन शी रियलाइजेस इट इज टू लेट. देन एक स्टेज आती है सेल्फ डिस्कवरी की, जो हम कहते हैं कि वामप्रस्थ आश्रम में इंसान पहुंच गया है और यू नो अब अभी इसने सब कुछ अचीव कर लिया लाइफ में, तो वो अपनी खोज में अब निकल गया है, राइट? हमने ये स्टेजेस दी हुई हैं लाइफ की कि ये पर्टिकुलर स्टेज में ये वाली हमारी प्रायोरिटी होगी, दूसरी स्टेज में ये होगी,
और अल्टीमेटली एक स्टेज ऐसी आ जाती है व्हेन यू गॉट टू बी थिंकिंग अबाउट योर सेल्फ, क्योंकि अगर आप सही नहीं है, आप सुखी नहीं है, आप दूसरों को वो चीज कैसे देंगे जो आपके पास नहीं है? आप दूसरों को वही देंगे ना जो आपके पास है. दिस इज वेरी प्रैक्टिकल, राइट? यू विल ओनली गिव टू अदर्स व्हाट यू हैव इनसाइड यू. सो वहां पे आपका इम्पोर्टेंस फील करना खुद को लेकर, आप कहाँ पे अपनी सेल्फ वर्थ को रखते हैं, आप अपने बारे में क्या सोचते हैं कि आप कैसे इंसान है, आप अपने आप को कितना वैल्यूएबल मानते हैं, वो इम्पोर्टेंट हो जाता है. सो हमने देखा है कि जो हमारी अनहैप्पी स्टेट ऑफ माइंड है वो हमारे डिफरेंट बिहेवियर्स में आती है, गुस्से में, रोष में, कई बार हम झल्लाते हैं, और कई बार दुख में हम ग्रीफ में चले जाते हैं, सैड हो जाते हैं, हम विड्रॉल में चले जाते हैं, अकेलेपन में चले जाते हैं. बहुत सारी अनहैप्पी स्टेट ऑफ माइंड है, क्योंकि हमारे इमोशंस कहाँ से रिफ्लेक्ट होंगे? हमारे बिहेवियर से रिफ्लेक्ट होंगे. अगर हम उनको अंदर रखेंगे इमोशंस को या व्हाट वी आर फीलिंग, और अपने बिहेवियर के थ्रू हम नहीं बता पा रहे, तो वो चीजें तो अंदर रह जाएंगी. हमें कैसे पता चलेगा कि फलाना इंसान, पर्टिकुलर बंदा वो दुखी? रुक जाओ, खोल दो. हमें लगता है से कनेक्ट कर देना चाहिए. पासवर्ड क्या है? तुम अपना डिस्कनेक्ट कर दो स्नेहा, रुक जाओ, या तो इधर चल ही नहीं रहा है. So now, when I'm going, वो बता रही हूँ कि
हैप्पीनेस क्या है? हैप्पीनेस बेसिकली है क्या? इट इज अ स्टेट ऑफ माइंड. आपका माइंड का स्टेट क्या है, राइट? तो वो स्टेट ऑफ माइंड किस पे निर्भर करता है? इन्हीं चीजों पे डिपेंड करता है कि हम सोचते कैसे हैं, हमारी सोच कैसी है, हम किसी भी एनवायरनमेंट में किसी भी चीज को ले कैसे रहे हैं. अब किसी ने मैसेज तो कन्वे कर दिया, ठीक है, बट क्या उसने उस सेंस में किया था जिस सेंस में तुमने ले लिया? तो प्रॉब्लम किसका हुआ? प्रॉब्लम मैसेज कन्वे करने वाले का थोड़े ना हुआ, प्रॉब्लम लेने वाले का हुआ कि उसने खुद पे बात ले ली गलत वे में. और उसके बाद एक्सपेक्टेशन कि अरे इससे तो मैं ये एक्सपेक्ट ही नहीं करता, किसने ऐसे कर दिया, तो बवाल मच जाता है आपके दिमाग में सोच का, स्टेटमेंट्स का जो आप देने लगते हैं खुद को. और ये सारी चीजें लीड टू व्हाट? कम्युनिकेशन गैप. बेटर है कि जब वो होना शुरू हुआ, अगर आपको मैसेज कोई अच्छे से कन्वे नहीं हुआ, अगर आपने उसको परसीव नहीं किया, आपको पता है कि सामने वाला इंसान कैसा है, और अगर नहीं भी पता, अगर आपको कोई चीज परेशान कर रही है तो बेहतर है कि जाके बात कर लो उस इंसान से. अगर आप कहीं और बात करेंगे तो उससे हल तो नहीं निकलेगा, राइट? तो बेटर है कि उसी इंसान से जाके पूछ लो कि ये चीज मेरे को अनकंफर्टेबल कर रही है, लेट्स टॉक अबाउट इट. तो कम्युनिकेशन गैप नहीं होगा. कम्युनिकेशन गैप नहीं होगा तो जो आपकी बड़ी आशाएं लगी हुई थी, एक्सपेक्टेशंस थी, ऐसा नहीं था ऐसे, वहां तक सोच जाएगी ही नहीं. तो जब हम ह्यूमन इंटेलिजेंस को अंडरस्टैंड करने की बात करते हैं तो उसमें चार चीजें बहुत मायने रखती हैं. नंबर एक ब्रेन, क्योंकि सब कुछ तो यहाँ चल रहा हैप्पीनेस भी यहाँ ही है. आप पूरे हेल्दी हैं, आप पूरा अच्छा 56 भोग आपको मिल रहे हैं, आप खा रहे हैं, लेकिन आप यहाँ से अगर सही नहीं है तो ना आपको अच्छे कपड़े काम आएंगे, ना आपको अच्छा 56 भोग काम आएगा, आपको मन ही नहीं करेगा खाने का. यू विल नॉट फील हंग्री एट ऑल. सो हाउ वुड यू ईट फूड, यू नो, विच इज देयर ऑन योर टेबल. सो सबसे पहले ब्रेन के अंदर फिर आपका माइंड क्या कहता है, यू नो. ब्रेन तो सबके पास है, इट्स अ स्ट्रक्चर. हम स्ट्रक्चर को बोल रहे हैं ब्रेन. ब्रेन के अंदर माइंड है जो भैया काम कर रहा है, यू नो. मेमोरी है, शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म मेमोरी है. और उसके बाद आप में एक प्रोसेसिंग सिस्टम आ जाता है ऑटोमेटिसिटी का, जिसमें आप कहते हैं कि ऑटोमेटिक आप काम करते हैं अपनी जिंदगी में, कुछ चीजें ऑटोमेटिक करते हैं. फॉर एग्जाम्पल, जब आप कार सीखते हैं तो आप कार जब सीखते हैं तो कितना डर होता है, अरे कोई आना चाहे, अरे कोई मार ना दे, अरे ऐसे ना हो जाए. बट एक टाइम ऐसा आता है कि आप फोन पे भी बात कर रहे हैं, आप कोई सैंडविच रखा है साथ में वो भी खा रहे हैं, आप वो इंफॉर्मेशन भी ले रहे हैं जो साथ में लोग बैठे हैं, आपके आसपास भी आप लोगों को विजुलाइज कर रहे हैं. तो कितने सारे प्रोसेसेस जो आप स्टार्टिंग में मुश्किलात होती है आपके लिए, विद टाइम आप प्रैक्टिस करते हैं तो वो ऑटोमेटिक बन जाते हैं. तो ये भी एक माइंड का ही हिस्सा है कि अगर आप हर वक्त उस तरीके से सोचते रहेंगे अपने दिमाग में जिस तरीके से आप सोचना चाहते हैं, यू नो, और आप अपने आप पे काम नहीं करेंगे तो वो ऑटोमेटिक आपके माइंड में ऐसे बन जाएंगे. तो ऑटोमेटिक फिर आप मैसेजेस अपने आप को क्या कन्वे करेंगे कि नहीं मैं तो ये कर नहीं सकता, ये तो पॉसिबल मोबाइल से कनेक्ट कर लो, अरे दूसरे को चेंज का होना चाहिए, तो हम अपने ऊपर काम ही नहीं करेंगे क्योंकि हम ऑटोमेटिकली अपने माइंड को वही कन्वे करेंगे कि दिस इज नॉट पॉसिबल. तो माइंड ऐसा होगा तो बिहेवियर के थ्रू ही तो हमारे इमोशंस या हमारे माइंड में क्या फीलिंग्स चल रही हैं वो बिहेवियर के थ्रू रिफ्लेक्ट होगी, राइट? और ब्रेन, माइंड और बिहेवियर का आपस में तालमेल कब पता चलता है? जब इंफॉर्मेशन राइट और रॉन्ग होती है. तो इन चारों का जो पैरामीटर्स हैं, जब हम न्यूरोफिजिक्स ऑफ ह्यूमन बिहेवियर की बात करते हैं, क्योंकि ह्यूमन इंटेलिजेंस जो है, बिहेवियर कहाँ से आएगा? हमें बिहेवियर से ही किसी के पता चलता है कि इंटेलिजेंस क्या है, अदरवाइज हमें पता नहीं चलता. फॉर एग्जाम्पल, देर आर सो मेनी कॉम्पिटिटिव पेपर्स, यू नो. अगर मैं आपकी टीचिंग या मेरे टीचिंग प्रोफेशन की ही बात करूं, हमारे टीचिंग की बात करूं, UGC का पेपर जो बच्चे के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, वो आपकी इंटेलिजेंस को मेजर कर रहा है कि आपको अपने सब्जेक्ट का कितना नॉलेज है. बट क्या आप वो नॉलेज स्टूडेंट्स को दे सकते हैं या नहीं, या उसको अपनी लाइफ में वाइजली यूज कर सकते हैं या नहीं, ये उस पैरामीटर को इवैल्यूएट नहीं कर रहा है. ये सिर्फ आपकी कैपेबिलिटी को, IQ को देख रहा है कि इज ही फिट, बट वेदर आप इमोशनली फिट है. कई बार बहुत पढ़े लिखे लोग होते हैं लेकिन वाइज नहीं होते. बहुत पढ़े लिखे लोग हैं जो डिफरेंटली एक्ट करते हैं,
और उतने ही पढ़े लिखे लोग नहीं होते, यू नो डिग्रीज में ही होती, जो बहुत ही आप कहते हैं कि सहज है, बहुत ही अकलमंद है, बिल्कुल आपको एडवर्सिटी के टाइम पे जब आपको जब आपका यू नो ऐसा कोई समय आया जब आप परेशान हैं या स्ट्रेस में हैं तो आप उनको अप्रोच करते हैं, और उनके पास ऐसी कोई ऑफिशियल डिग्रीज नहीं है किसी पैरामीटर को लेकर। तो जब हम न्यूरोफिजिक्स ऑफ ह्यूमन बिहेवियर की बात करते हैं तो इसी में हमें इन पूरे पैरामीटर्स को समझना पड़ेगा कि खुशी जो है वो एक सब्जेक्टिव फिनोमिना तो है, हम अपनी स्टेट ऑफ माइंड की बात कर रहे हैं, एक इंडिविजुअल की स्टेट ऑफ वेलबींग की बात कर रहे हैं खुशी में, लेकिन वो कितने सारे फैक्टर्स पे निर्भर करती है ये हमें पता होना इम्पोर्टेंट है, इट इज रियली इम्पोर्टेंट। और जब हम बात करते हैं ह्यूमन बिहेवियर की या ह्यूमन इंटेलिजेंस की, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें सबसे इम्पॉर्टेंट है हमें कैसे पता चलेगा कि हमें इस तरीके से बिहेव करना है जब हम इंटरैक्शंस करेंगे। सारी प्रॉब्लम्स जो हैं ह्यूमन बीइंग्स में, सारी मिसअंडरस्टैंडिंग्स जो हैं, सारी प्रॉब्लम्स की जड़ जो है वो राइट और रॉन्ग इंटरैक्शंस है, राइट एंड रॉन्ग कम्युनिकेशन जो निकली कहाँ से है, आपके इंटेलिजेंस से ही, यू नो। सो यही वो थॉट प्रोसेसेस हैं जो माइंड में होते हैं, ब्रेन में होते हैं, जो हमारे अल्टीमेटली बिहेवियरल पैटर्न्स को इफेक्ट करते हैं और आगे जाके एक न्यू डेफिनेशन को क्रिएट करते हैं जो हमें साइकोथेरेप्यूटिक इंटरवेंशंस की तरफ लेकर जाती है। आज साइकोलॉजिस्ट्स हैं, साइकोथेरेपिस्ट्स हैं फील्ड में जो अच्छा काम कर रहे हैं, जो इन्हीं चीजों के साथ, ह्यूमन इंटेलिजेंस के साथ, ह्यूमन बिहेवियर के साथ ही डील कर रहे हैं। सो हम अगर उनको बहुत ही सिंपल वे में समझें कि ये है क्या, तो मुझे लगता है कि हमारी कुछ और यू नो आफ्टर दिस सेशन विल बी ऑल द मोर क्लियर अबाउट सर्टन पैरामीटर्स। सो नाउ दिस इज द हायरार्की ऑफ ह्यूमन इंटेलिजेंस इन विच ऑल दिस क्वेश्चंस, यू नो कुछ तो तरीका होगा मेजर करने का कि हम किसको इंटेलिजेंट बोलें या क्या क्रक्स है हमारे हैप्पीनेस का। तो उसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात आ जाती है जो हमने अक्सर सुनी है, हमने सुना है आईक्यू के बारे में दशकों से, इन फ्रॉम सिंस मैनी डिकेड्स वी हैव बीन वर्किंग ऑन दिस पैरामीटर इंटेलिजेंस क्वेश्चेंट। बट जब हम इंटेलिजेंट क्वेश्चन की बात करते हैं, हमें सभी को पता है कि आप इसकी कैटेगरी चेंज नहीं कर सकते, कैटेगरी वही रहेगी, लेकिन आप इम्प्रूव कर सकते हो, यू नो यू कैन इम्प्रूव अपॉन योर स्कूल स्किल्स। बट आईक्यू में आप किसी का आईक्यू नहीं चेंज कर सकते, बट आप उसके स्किल्स को बेटर कर सकते हो प्रैक्टिस से मोर, राइट। सो एजुकेशन इज द ओनली मीडियम इन अ वे, चाहे वो फॉर्मल एजुकेशन हो, चाहे वो इनफॉर्मल एजुकेशन हो, जो कि एजुकेशन एक ऐसी शिक्षा, चाहे आप बड़ों के बीच में बैठे हैं, चाहे आप बच्चों के साथ हैं, सीखने की बात है। मैं फॉर्मल एजुकेशन बिल्कुल ऐसे बात कर रहे हैं कि आप स्कूल में जाइए और वहां से सीखिए, मुझे बताइए कि जो आपने चीजें नर्सरी में या अपने स्कूल में सीखी थी वो क्या इस समय में एप्लीकेबल है, बिल्कुल नहीं। भूल भी चुके होंगे कि आपने जो पोइम्स पढ़ी थी उसका क्या सिग्निफिकेंस था बाय दिस स्टेज। सो व्हेन आई टॉक ऑफ इंटेलेक्चुअल क्वोशेंट, आई वुड लाइक टू टेल यू दैट एजुकेशन इन एनी फॉर्म, शिक्षा किसी भी फॉर्म में हो, वो एक नेवर एंडिंग प्रोसेस है, लेकिन हमारा जो इंटेलेक्चुअल लेवल है वो जरूर अगर हम एजुकेशन लेते हैं तो उससे इम्प्रोवाइज करता है। और शिक्षा अगर हम ले रहे हैं, एजुकेशन अगर हम लेते हैं, उससे हमारे अंदर नॉलेज आती है, नॉलेज से हमारे अंदर आता है यू नो कि हमारी एग्जिस्टेंस है, हम एग्जिस्ट कर रहे हैं। सो विद वंस इंटेलेक्चुअल लेवल, जो हमारा इंटेलेक्चुअल लेवल है, उससे अगर हम सोचें तो एग्जिस्ट करने के लिए, जब हम इंटेलिजेंस की अगर सिंपल डेफिनेशन के ऊपर भी बात करें कि इंटेलिजेंस क्या है, एक इंसान की एबिलिटी है टू अडैप्ट हिमसेल्फ टू हिज एनवायरमेंट, जैसा एनवायरमेंट है उसकी अडैप्टेबिलिटी कैसी है, कुछ प्लीज म्यूट योरसेल्फ। बता
सुनो पूछो आंटी आई थी आज हेलो कीर्ति ये अपना माइक आज ऑफ कर ले कीर्ति मिश्रा ओके थैंक यू के सो या नो वरीज यू नो होता है घर में है अभी सब तो हो जाता है कोई ऐसी बात नहीं है सो यू नो जब हम इंटेलेक्चुअल इंटेलिजेंस की बात करते हैं बेसिकली अडैप्टेबिलिटी अगर सिंपल शब्दों में बोलें कि एक इंसान की वो क्षमता कि कैसा भी वातावरण हो वो अपने आप को उसके साथ एडजस्ट कर ले इसी क्षमता को हम इंटेलिजेंस कहते हैं तो वो अपने आप को जब अडैप्ट करने की बात आती है तो इसमें सबसे पहली बात आती है टू एग्जिस्ट इज टू चेंज अगर आपने एग्जिस्ट करना है तो चेंज सबसे पहले जरूरी है जैसे कई बार बड़े भी हो जाते हैं तो हम कह देते हैं कि अरे उसकी पर्सनालिटी ऐसी है उसकी नेचर ही ऐसी है हम उसको चेंज नहीं कर सकते हम नेचर को चेंज नहीं कर सकते फिर भाई दुखी रहो अगर आप चेंज नहीं कर सकते तो क्योंकि अगर आपको सुख ही रहना है तो आपको बदलना तो पड़ेगा ही तो ये आशा आप अपने ऊपर ले आते हैं विद टाइम कि भाई दूसरों को तो हम नहीं बदल सकते लेकिन खुद को बदल सकते हैं राइट तो हम उस पर काम करते हैं यू नो बट चाहे कोई भी पैरामीटर हो कोई भी स्टेज हो हम इस चीज से अपने आप को कहकर आसानी से अलग नहीं कर सकते कि नहीं उसका ये प्रॉब्लम है तो उसको छोड़ दो अगर छोड़ते ही जाएंगे लेट गो ही करते जाएंगे चीजों को तो जिंदगी नहीं चलेगी यू नो समवेयर यू हैव टू स्टिक बाय व्हाट यू बिलीव इन यू नो सो मैं यहाँ पे बात अड़ियल होने की भी नहीं कर रही कि आप अड़ियल हो जाए लेकिन हाँ आपको बदलना जरूरी है अगर आप सुख चाहते हैं बदलाव जरूरी है परिवर्तन जरूरी है जैसे कि साल में अगर मौसम 6 ना बदले तो साल पूरा ही नहीं हो सकता राइट गर्मी है तो सर्दी आएगी सर्दी है तो बारिश आएगी बारिश है तो यू नो पतझड़ आएगा नो इट्स लाइक दैट सो जब नेचर उस चीज में अपने आप को चेंज कर रही है तो हम ह्यूमन बींग्स को नेचर को कैसे कह दें कि वो बदल नहीं सकते उसका नेचर है सो अगर हमने एग्जिस्ट करना है तो चेंज होना पड़ेगा बदलाव जरूरी है वही बदलाव हमारे अंदर मैच्योरिटी को लेकर आएगा वही मैच्योरिटी हमें इतने सारे यू नो आई मीन यू नो प्रोविजंस देगी इतनी सारी एंडलेस लर्निंग देगी जिससे हम और सक्षम होंगे और हम अगर खुद में संपूर्ण फील करते हैं तो हम दूसरों को भी वैसा ही महसूस कराएंगे यू नो कोई भी इंसान जो भूखा है उसे पता है कि उसके लिए खाने का क्या महत्व है यू नो सो अगर कोई भी इंसान मैं एक जनरल वर्शन भी बोलती हूँ आजकल सबसे डिफिकल्ट काम क्या है इन टूडेज वर्ल्ड इज टू बिकम अ ह्यूमन बीइंग ओनली इंसान होना एक इंसान के लिए सबसे चैलेंजिंग काम आज का ये है कि पहले इंसान होना और फिर इंसानियत होना बाकी सब चीजें बाद में दैट इज व्हाट वी आर लैकिंग इन टुडेस वर्ल्ड सो दिस इज ऑल अबाउट आईक्यू आई वांट टू टॉक अबाउट तो हम उसको जनरली अगर साइकोलॉजिकल टर्म्स या फिर हम एजुकेशनली इसकी बात करें तो मैथ्स या वर्बल इंटेलिजेंस जिस भी तरीके की इंटेलिजेंस आती है जिसमें हम इवेल्युएट करते हैं यू नो जितने रेवन्स प्रोग्रेसिव मैट्रिसेस जो आई वो भी हमारी एबिलिटी को ही प्रेजेंट करती है कि हमारा आईक्यू किस लेवल का है थ्रू मोड ऑफ पिक्चर्स कि हम उसको कितना इवेल्युएट कर पाते हैं मुद्दा यह है कि आप इंफॉर्मेशन को किस तरीके से इंटरप्रेट कर रहे हैं तो वहां से आपका आईक्यू पता चलेगा कि कैसा है यू नो आपका जो मेंटल एज है और जो क्रोनोलॉजिकल एज है क्या वो सिंक्रोनाइज्ड है ये इसी से हमें पता लगता है कि आईक्यू क्या दर्शाता है देन आईक्यू के बाद आपने सुना है लेटली ईक्यू इमोशनल क्वोशेंट यू नो बट मैं थोड़ा सा और बता दूं आपको एक्सप्लेन कर दूं इस फिगर से जब हम इंटेलिजेंस क्वोशेंट की बात करते हैं तो साइकोलॉजिस्ट इस चीज को कैसे डिफाइन करते हैं कि हमें प्रॉब्लम्स रिकॉग्नाइज हो रही हैं इसको ऐसे करना है और हमारी एबिलिटी को सॉल्व करने की जब हम इंटेलिजेंस की बात करते हैं इंटेलिजेंस किसका पैरामीटर है वी ऑल नो दैट यॉन प्याजे ने इस पे बहुत काम किया है कोग्निटिव डिवेलपमेंट थ्योरी ही यॉन प्याजे के द्वारा आई है और इसने बहुत ही ट्रिमेंडसली यू नो हमें स्टेजेस दी हैं यूनिवर्सल
कि जिनसे हमें कुछ पैरामीटर्स बहुत क्लैरिटी से पता चलते हैं कि बच्चे में यू नो ऑब्जर्वेशनल आई मीन इगोसेंट्रिज्म कब आया, ऑब्जेक्ट परमानेंस कब आई, और जैसे जैसे ये चीजें आती हैं एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग, ये सारे पैरामीटर्स हमें क्या दर्शाते हैं, जब तक बच्चा एडोलेसेंस की उम्र तक पहुंचता है तो हमारी एबिलिटी कि हम प्रॉब्लम्स को सॉल्व कैसे करते हैं, यू नो, और ये तही जिंदगी चलता है। एक छोटा बच्चा भी है ना, अगर इन्फेंट है, उसको भूख लगी है तो उसको वो रोएगा, उसका प्रॉब्लम क्या है कि उसको भूख लगी है। अगर वो गीला होगा तो वो रोएगा, उसका प्रॉब्लम क्या है कि वो गीला है, तो रोएगा, बताएगा, तो उसका आकर कोई भी इंसान उसको देखेगा, तो ये एबिलिटी बच्चे में के अंदर भी है। तो ये पूरी टाइम यू नो पूरा टाइम हर एक लाइफ स्टेज में हर इंसान के अंदर ये एबिलिटी होती है कि प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करना है। कुछ लोग समय लगाते हैं, कुछ लोग उतने सक्षम नहीं होते हैं, कुछ लोग बेटर इक्विप्ड विद स्किल्स होते हैं, उनका एनवायरमेंट उनको बहुत अच्छा मिला होता है, यू नो देयर आर मेनी फैक्टर्स व्हिच इवन कंट्रीब्यूट टू योर इंटेलिजेंस क्वोशेंट। घर का माहौल कैसा है, बच्चों को पैदा कर दिया लेकिन अनवांटेड बच्चे तो नहीं थे, यू नो बच्चों के सामने माता पिता का झगड़ा करना, यू नो, और अगर आपकी अपनी नौकरी है तो उसका पूरा दारमदार बच्चों के ऊपर आ जाना कि भाई इनके लिए कमा रहे हैं तो इनको इनके लिए ही समय नहीं है क्योंकि कमाने जाना पड़ता है बाद में। और पेरेंट्स के साथ भी ये ज्यादातर प्रॉब्लम ये है कि वो मोस्ट ऑफ द टाइम बच्चों को ये सुनाते हैं कि तुम्हारे लिए सब कर रहे हैं। भाई बच्चे तुमने पैदा किए, तुमने पूछ के पैदा किए, उनसे पूछा डिड यू टेक दैट परमिशन यू नो बिफोर गोइंग फॉर दैट प्रोसेस that okay after doing this process you are going to be in this world। so jo parents apne bachcho ko bar bar ye bhi abhas dilate rehte hain ki hum log aapke liye kama rahe hain beta, you know aapke liye sab kar rahe hain, to unko bhi to kahin na kahin khushi mil rahi hogi na unke achievements se, unke hone se, unki presence se। to jahan pe vocabulary mein ye wale words roz darra ke you know रोज यूज हो रहे हैं, आप देखिए वहां पे बच्चे की इमोशनल जो उसका इमोशंस को लेने का तरीका है वो कैसा होगा। यू नो यू नीड टू थिंक अबाउट दैट, इट्स अ क्वेश्चन मार्क, यू नो। देन एबिलिटी टू लर्न, आप कितना कंड्यूसिव एनवायरमेंट बच्चे को दे रहे हैं कि वो लर्न करे, वहां पे कितने टूल्स दे रहे हैं। इट्स नॉट इम्पॉर्टेंट कि आपको हेमलेस से खरीद कर आपको मॉल में जाना है, वहीं से आपको टॉयज खरीद कर लाने हैं। You can also narrate stories, you know, and then you are expecting from your child कि जब आप अपेक्षा रख रहे हैं अपने बच्चे से कि वो आके आपसे बात करे, सब कुछ बताए, तो क्या आपने कभी उससे आके schedule अपना discuss किया है घर में आकर कि इधर आओ बेटा, good evening, how was your day, आज तुम्हारा दिन कैसा रहा, इधर आओ, पापा या मम्मा आपको बताएंगी इन्होंने पूरा दिन क्या किया। जब वो बोली वैल्यू आपने बच्चे को नहीं दी, आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि बच्चा जब बढ़ रहा है तो वो आपको आके सब कुछ बताएगा। गैप तो आपने खुद ही जनरेट किया, इनएप्रोप्रिएट पेरेंटिंग स्किल्स है। मैं ये नहीं कह रही कि पेरेंट्स बेहतर नहीं होते, बेहतरीन नहीं होते, बट स्किल्स तो हर एक इंसान में होने चाहिए। सारा दारमदार एक टीचर भी पूरा बच्चों पर डाल देता है और एक पेरेंट भी पूरा बच्चों पर डाल देता है, देयर इज सम गैप ऑफकोर्स, तभी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, राइट। सो जब हम इंटेलिजेंस क्वेश्चन की बात करते हैं कि ये बनता कैसे है, या हमने बहुत इंटेलिजेंट अपने बच्चों को बना दिया रिसोर्सेस देके, सब देके, लेकिन फिर भी वो अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर सकता, फिर भी वो परेशान हो जाता है, फिर भी वो सिचुएशंस को डील नहीं कर सकता, फिर भी वो कंट्रोल नहीं कर सकता, वो अडेप्ट नहीं कर सकता सिचुएशन में। आईक्यू उसका बहुत हाई लेवल का है, फर्स्ट आ रहा है, बड़ा अच्छा कर रहा है स्कूल में, लेकिन अपने इमोशंस के साथ वो डील नहीं कर पा रहा, दूसरों से जेलिसी हो रहा है, नेगेटिविटी उसके अंदर बढ़ती जा रही है, कंपटीशन का वैल्यू नहीं है उसके अंदर, लेकिन एनवियस है, राइट, कि कोई मेरे से आगे ना निकल जाए, इसलिए दूसरे को बुली करो या किसी को एक्सेस नहीं दो अच्छी बुक्स का लाइब्रेरी में जाकर, या किसी को बताओ नहीं, किसी को हेल्प नहीं करो, तो वो सिर्फ इंटेलिजेंट है। वॉट अबाउट हिज इमोशनल इंटेलिजेंस? सो आईक्यू कितना भी अच्छा इंसान का हो, लेकिन अगर ईक्यू पे उस इंसान ने काम नहीं किया तो वो सक्सेस कभी नहीं हासिल कर सकता। तो वहां पे तात्पर्य आता है इमोशनल क्वोशेंट का। जब हम इमोशनल क्वोशेंट की बात करते हैं तो ये वो पैरामीटर है हमारी पर्सनालिटी का जो हमें खुद सिखाता है विद टाइम, विद गुड स्किल्स एंड प्रैक्टिसेस, कि हम सेल्फ अवेयर हों, फिर हम अपने आप को खुद अच्छे से मैनेज करें,
सेल्फ अवेयरनेस होगी तो मैनेजमेंट अच्छी होगी. मैनेजमेंट हम अपने आप को सिस्टमैटिक रखेंगे, अपना टाइम टेबल स्केड्यूल खुद फ्रेम करेंगे. हमें ये बोलने, पेरेंट्स को भी ये बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर उनका अच्छा वैल्यू सिस्टम होगा कि बच्चे ये पढ़ने का टाइम है तुम बैठो और पढ़ो. बच्चा खुद ही देखेगा कि मेरे पेरेंट्स आर वर्किंग सो हार्ड और मुझे ही बनाने के लिए वो कर रहे हैं और मेरा ही आगे फ्यूचर अच्छा है तो मैं खुद ही से पढ़ाई करूँगा, यू नो. सो छोटी छोटी चीजें हैं जो. और उसके बाद जब आपके अंदर सेल्फ अवेयरनेस आती है तो आप खुद को मैनेज करते हैं, सिस्टमैटिक होते हैं. एट द सेम टाइम उस टाइम पे आप रोल मॉडल्स को भी तो देखते हैं. रोल मॉडल्स कौन लोग होते हैं? जिनको आप देखते हैं और सीखते हैं, इंस्पायर होते हैं. और उस इंस्पिरेशन में आप सबसे ज्यादा समय कहाँ बिताते हैं अपनी जिंदगी का? अपने साथ सबसे पहले, यू नो. और उसके बाद आपकी सोच तो वैसी बनती जाती है, बट एनवायरमेंट में कौन लोग हैं जो आपकी सोच को इम्पैक्ट करते हैं? आपके पेरेंट्स. आप वहां से निकलते हैं तो आपके टीचर्स, आपके नेबर्स, आपका पूरा सिस्टम, एनवायरमेंटल सिस्टम. यूडिट ब्रॉन्टन बैनर ने इकोलॉजिकल सिस्टम थियोरी में बहुत अच्छी बातें करी हैं. इसको बहुत ही प्रोमिनेंट थियोरी उसने दी है इसके ऊपर. सो अगर आपके अंदर सेल्फ अवेयरनेस स्किल्स नहीं होंगे, मैनेजमेंट स्किल्स नहीं होंगे, इंस्पिरेशनल लीडरशिप नहीं होगी आपके अंदर कि आपको पता है कि आपको इंस्पायर करना है दूसरों को, राइट? क्योंकि आपको लोग देख रहे हैं, दे आर लुकिंग फॉरवर्ड टूवर्ड्स यू. तो आप उस तरीके से काम करें. आपको पता है आपका बच्चा आपके घर में है, तो अगर आप में और आपके कंपेनियन में कोई बात हो रही है तो वो उस तक नहीं पहुंचनी चाहिए. तो आप अपने बेडरूम में जाके बात कीजिए, बच्चों तक वो चीज़ नहीं पहुंचनी चाहिए. जहाँ पे मैरिटल कन्फ्लिक्ट है वहाँ पे आप बच्चों की साइकोलॉजी देखिए, कितना ही ज़्यादा चैलेंजिंग है उस बच्चे का वहाँ पे रहना. और वो क्या फिर सोचेगा अपने इमोशंस के बारे में और उसका रिलेशनशिप्स पे किस तरीके का उसका एक्सपीरियंस खुद का होगा? डाउटफुल ही होगा. तो फिर आगे जाके वो कैसे बिहेव करेगा? और जहां पे आप बच्चे को वो वैल्यू सिस्टम देंगे कि वो यू नो एप्रिसिएशन को देखे, एक एक्सपेक्टेशन रखे, इवन यू नो एट वन पॉइंट ऑफ टाइम सेल्फ प्रेज प्लेज अ वेरी सिग्निफिकेंट रोल. कि आपने अगर कुछ अच्छा अचीव किया है, आपने कुछ सही किया है, तो यू शुड पैट योर सेल्फ. यू शुड नॉट लुक फॉर अदर्स टू कम एंड अप्रिशिएट यू. दो एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन या इनकरेजमेंट प्लेज अ वेरी सिग्निफिकेंट रोल, बट एक्सट्रिंसिक के साथ इंट्रिंसिक भी तो है जो इंटरनल है. क्योंकि अगर एक्सट्रिंसिक हो जाएगी मोटिवेशन तो आप हमेशा एक्सपेक्ट ही करते रहेंगे कि उसने आगे करा नहीं, और वहां से आपका दुखद जीवन का जर्नी स्टार्ट हो जाएगा. तो बहुत ज्यादा जरूरी है कई बार आपको खुद को पैट करना, खुद की सेल्फ प्रेज करना. दिस इज सिली व्हेन सम पीपल से दैट सेल्फ प्रेजिंग इज मीनिंगलेस. वही तो आपको कॉन्फिडेंस देती है अगर आपको बाहर से नहीं मिल रहा, क्योंकि आपको लगता है कि आपने अच्छा काम किया है. तो यू शुड पैट योर सेल्फ. इट इज ओके टू वर्ज अबाउट योर सेल्फ एट टाइम्स कि यस, हम कितनी आसानी से मान लेते हैं और दूसरों को भी हम ये बोल देते हैं कि वो इंसान कैसा है, ब्लेम कर देते हैं कि वो अच्छा नहीं है. लेकिन अच्छी चीजों को और पॉजिटिव चीजों को कहने में और लेने में बड़ा आपको लगता है कि हम गुमान कर रहे हैं. देखिए अपने आप ये किसने, कौन सी किताबों में ये लिखा? ये उन्होंने लिखा है जिनके अपने एक्सपीरियंसेस वैसे रहे, राइट? बिकॉज पूरे वर्ल्ड में कोई ऐसी डिक्शनरी या किताब या इंसाइक्लोपीडिया नहीं है जो ये दर्शाता है कि ऐसा होना चाहिए या ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा करके ये होगा और वैसा करके वो होगा. वो हर इंडिविजुअल के हिसाब से वो डिफरेंट है, हर पैरामीटर के हिसाब से वो डिफरेंट है वो चीज, यू नो. और ये सारी चीजें इमोशनल इंटेलिजेंस में आती है. और जब आपके अंदर आप अवेयरनेस है तो आपको पता होगा कि आपने अपने इमोशंस को कैसे मैनेज करना है, अपने आप कैसे मैनेज करना है, अपने आप अपने सिस्टम को कैसे आपने काम में लाना है, अपने आप को कैसे मोटिवेट करना है, इंस्पायर करना है, कौन से स्किल्स हैं जो इम्पोर्टेंट है आपकी पर्सनालिटी को लेकर कि आपको एनकरेज्ड फील हो, और अपने रिश्तों को आपने कैसे हैंडल करना है. क्योंकि बाज दफा ऐसा होता है कि बड़ी सारी डिसअपॉइंटमेंट्स हो जाती हैं किसकी वजह से, क्योंकि हम एम्पथाइज नहीं करते. हम कभी रख के ही नहीं देखते दूसरे की जगह पे कि अरे उसका प्रॉब्लम है, यू नो. वी आर नॉट एम्पथेटिक. एम्पथेटिक क्या है होना? जब आप अपने आप को दूसरे की जगह पे रख के देखते हैं. एक तो सिंपथी, सहानुभूति,
अरे ऐसा हो गया, अच्छा ये हो गया, मुझे पूरा उनसे सहानुभूति है, यू नो एम्पथी है. आप दूसरे की जगह पे जाके देखते हैं कि अगर मैं इसकी जगह पे होता तो मुझे कैसा लगता, तो चलो इसके बारे में बात करते हैं, यू नो यू कि ये चीज और इफेक्ट ना करे. तो फिर कैसे इमोशनल क्वेश्चन हमारे इंट्रापर्सनल और इंटरपर्सनल चीजों को अफेक्ट करता है, हमारे इमोशंस को, बिहेवियर को और फिर काम को. अगर हम खुद को लेकर अवेयर हैं तो हम खुद को लेकर मैनेज करेंगे और वही चीज हमारे व्यवहार में आएगी और हमारी परफॉर्मेंस बेटर होगी, वर्क पे भी विल बी सेटिस्फाइड. इंटरपर्सन हमारा आपस में रिलेशनशिप्स कैसे हैं, सेल्फ अवेयर है तो सोशल अवेयरनेस आएगी. पूरा ये टेबल यही दर्शा रहा है. सेल्फ अवेयरनेस होगी तभी आप अपने आप को मैनेज कर सकते हैं. अगर सेल्फ अवेयरनेस होगी तो आप सोशली अपने आप को अवेयर करेंगे और उसके बाद आप रिलेशनशिप्स को मैनेज करेंगे. होता है रिलेशनशिप में कभी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो जाता है, तो क्या आप डिफरेंस ऑफ ओपिनियन की वजह से आपने किसी की बात को इतना गलत ले लिया, उसकी वो सोच में भी नहीं था, तो आप भी दुखी हुए, दूसरों को भी दुखी किया और रिलेशनशिप्स अलग आपके इफेक्ट करें. तो बेटर है ना कि अगर आप अवेयरनेस है तो सोशल अवेयरनेस आपके अंदर आई, आपको पता है कि ऐसा है, तो आप कम्युनिकेट कर लें, जाकर आप इनिशिएटिव ले लें उस चीज को लेकर. तो फिर अगर सामने वाला नहीं ले रहा तो छोड़ दें, यू नीड टू वर्क ऑन योरसेल्फ मोर, देन यू हैव टू रियलाइज दैट. देन रिलेशनशिप मैनेज होंगे सेल्फ को मैनेज करने के बाद, यू नो, तो आपकी अपनी परफॉर्मेंस भी इफेक्टिव होगी और लोगों के साथ भी जो आपका तालमेल है वो भी बेहतरीन. सो इमोशनली इंटेलिजेंट जो लोग हैं वो क्या उनको क्या उनके ऊपर वो चीज का प्रभाव पड़ता है कि इंक्रीज लीडरशिप क्वालिटीज होती है उनमें, अबिलिटीज होती हैं उनके, टीम की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी होती है, डिसीजन मेकिंग बहुत बेहतरीन होती है. दे रेदर फोकस ऑन पॉजिटिव एस्पेक्ट्स देन नेगेटिव एस्पेक्ट्स. ऑलराइट, इवन इफ यू हैव डिफरेंस ऑफ ओपिनियन अमंगस्ट योर कलीग्स और योर फ्रेंड्स, यू नो, सो देन डिक्रीज ऑक्यूपेशनल स्ट्रेस. जिस भी ऑक्यूपेशन में आप हैं उसमें आपके लेवल्स ऑफ स्ट्रेस बहुत ही कम होंगे फिर, यू नो. और जो आप चाहते हैं कि स्टाफ आपका टर्नओवर दे, टर्नओवर एक ऑर्गेनाइजेशन का या इंस्टीट्यूशन का यही है कि उसके सारे इंसान जो वहां पे एम्प्लॉयज हैं, चाहे घर ही है, घर में सारे फैमिली मेंबर्स में अच्छा तालमेल है, वो अपना काम कर रहे हैं, और बाहर जब आप वर्क लाइफ में जाते हैं, प्रोफेशनली जाते हैं, तो एम्प्लॉयज का स्टेट ऑफ माइंड बेहतरीन है, वो स्टेट ऑफ वेलबींग में है, खुश हैं, तभी वो इंस्टीट्यूशन को अपना 100% दे पाएगा और टर्न ओवर फिर अपने आप आएगा. यू नीड नॉट टू वरी अबाउट द टर्न ओवर, यू नो, और द प्रेस्टीज और स्टेटस ऑफ योर इंस्टीट्यूशन. इफ ऑल द एम्प्लॉयज आर वर्किंग वेल, अगर आपने उनको अच्छा एटमोसफियर दिया है, अच्छा कंड्यूसिव एनवायरमेंट दिया है बढ़ने का, ऐसे यू नो उनको एनकरेज करने का, उनको पॉजिटिव थिंकिंग और वेलबींग को प्रमोट करने का और उनको इम्प्लीमेंट करने का. देखिए वेबिनार्स तो हम बहुत ही लगाते हैं, वीडियो बनाना, कॉन्फ्रेंसेस पे भी बहुत बात, अपना बोर्ड पे लिखा, बट एक्चुअल इम्प्लीमेंटेशन उसकी किधर हो रही है और कैसे हो रही है इस पे काम करना बहुत जरूरी है. उसी से हमारी इंक्रीज पर्सनल वेलबींग होगी. अगर हम सही होंगे तो हम सभी को सही रखेंगे और खुश रखेंगे. तो जब हम बात करते हैं, यू नो, नई चीजें देखो वीडियो में कैसे बना रहे हैं, I think I'll discuss about this slide later, क्योंकि तालमेल उनका होना जरूरी है. I'll first talk about spiritual quotient. तो अब बात आती है physical quotient. ये एक pioneer quotient है जो आया है अभी. कुछ ही time हुआ है इसके ऊपर काम करना start किया है psychologist ने और sociologist ने, जिसको हम फिजिकल क्वेश्चन कहते हैं. इसमें हम आइडेंटिफाई करते हैं कि हमारे जो इंटरनल यू नो मैसेजेस हैं, हमारे फिजिकल सेल्फ को लेकर वो कैसे हैं, हमारे माइंड और हमारे बॉडी का कनेक्शन कैसे है, और उस कनेक्शन को बिल्ड करने के लिए हम क्या खाते हैं, न्यूट्रिशन उतना ही मैटर करता है, और हम यू नो कितने फिट हैं. सो व्हेन वी टॉक ऑफ फिजिकल क्वेश्चन एज सच, जब मैं फिजिकल क्वेश्चन की बात कर रही हूँ, फिजिकल इंटेलिजेंस की बात कर रही हूँ, तो ये क्रूशियल इसलिए है क्योंकि हम इसमें अपनी इंटरनल वॉइस को पहचानते हैं कि हमारी ज़रूरतें क्या हैं और हमारी नीड्स और वॉन्ट्स क्या हैं. एक चीज़ हमारी हमें चाहिए और एक चीज़ की हमें ज़रूरत है,
no matter what, need and want, right? So हमें अपने आप को सही रखना है. अगर हम a sound mind will only live in sound body. अगर हमारा शरीर सही रहेगा तो हमारा दिमाग भी सही रहेगा. यू नो, अगर हमें कहीं पे तकलीफ रहेगी तो अगर दांत में भी दर्द होती है तो हम कंसंट्रेट नहीं कर पाते. यू नो, तो इसीलिए हमारा अपने आप को सही रखना, अपने हेल्थ को ठीक रखना बहुत इम्पोर्टेंट है. यू नो, और वहीं से क्योंकि बॉडी और माइंड का कनेक्शन होगा. और उसके बाद जो एक नया फीचर आया है वो है स्पिरिचुअल क्वेश्चन का. वी ऑल प्रे, यू नो, एवरी डे, मोस्ट ऑफ अस प्रे एवरी डे. हम भगवान को बहुत मानते हैं, राइट? वो रिलीजियस क्वेश्चन में आएगा. स्पिरिचुअल क्वेश्चन में आप अपने आप के साथ कितने कनेक्टेड हैं, स्पिरिचुअल क्वेश्चन ये दर्शाता है. स्पिरिचुअल क्वेश्चन ही एक ऐसा फैक्टर है जो हमें एक्सेलेंस की तरफ लाइफ में लेके जाता है, जो हमारी मोरालिटी के काम से करवाता है, जो हमें गिविंग नेचर का, ऑल्ट्रिस्टिक बिहेवियर गिविंग नेचर का बनाता है. करुणा, करुणा हमें कहाँ से आती है? स्पिरिचुअल क्वेश्चन से आती है. जो हम दूसरों के प्रति प्यार प्रकट करते हैं वो कहाँ से आता है? स्पिरिचुअल क्वेश्चन से आता है. करेज, हिम्मत, दूसरों का करने के लिए हिम्मत भी तो चाहिए, दूसरों को समझने के लिए भी हिम्मत चाहिए, दूसरों से माफी मांगने के लिए भी हिम्मत चाहिए, अपने आप को झुकाकर रिश्तों को मिलाकर रखना, जोड़कर रखना, इसके लिए भी हिम्मत चाहिए, अपने आप को मॉरली सही रखना परिस्थितियों में, दीदी ने कुछ कैसी भी परिस्थितियां आई, यहाँ बैठो, यू नो, उसमें इसमें भी हिम्मत चाहिए, अपने आप को डिसिप्लिन्ड रखना, इसमें भी हिम्मत चाहिए. और जो मैंने आपसे शुरुआत में बात की थी, प्रायोरिटी एक स्टेज पे आ जाती है पर्पस की, सेल्फ डिस्कवरी की, ये भी स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस की वजह से आता है. तो ये सारे पैरामीटर्स जो हैं ये स्पिरिचुअल क्वेश्चन के आधार है. और वहां से ही हम डी अटैचमेंट की तरफ जाते हैं. अटैचमेंट एंड डी अटैचमेंट, यू नो, एक बहुत ही अच्छा श्लोक दुर्गा स्तुति में है, ममता विश्चिड़ी चोग चुगावे, भूखी रहे बच्चों को खिलावे, ममता ने बांधे सब प्राणी, ब्राह्मण डोम ये राजा रानी. ममता की वजह से ये सब कुछ. आप अटैच्ड है तभी आप, तब भी आप बच्चों का करते हैं, अगर वो बच्चे गलत भी होते हैं तो एट टाइम्स, यू नो. और ममता ने बांधे सब प्राणी, ब्राह्मण डोम ये राजा रानी, ममता ने जग को बुरोया, हर प्राणी का ज्ञान बुलाया, ज्ञान बिना हर जीव दुखारी, आए सर पर वक्ता भारी. यू नो, विपता का पूरा जो आधार है वो अटैचमेंट है. वी फील अटैच्ड. वो अटैचमेंट की वजह से ही हम कितने सारे डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में हम गलत करते हैं, क्योंकि हम निस्वार्थ होके कभी कोई काम नहीं करते. क्योंकि अगर हम निस्वार्थ होके अपने बच्चों का करते या बच्चों को हम ऐसा वैल्यू सिस्टम देते कि आपको निस्वार्थ भाव से, ये वैल्यू सिस्टम है, ये स्टार्टिंग से पेरेंट्स का जिम्मेदारी है और टीचर्स का जिम्मेदारी है देना. कल्चर, वैल्यू सिस्टम किसने सिखाना है? हमने सिखाना है. हम कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं लेटर ऑन स्टेजेस पे कि बच्चे इस तरीके से व्यवहार करें जब हमने उनको वो कल्चर ही नहीं दिया? आज हम कल्चर की बातें करते हैं, आज हम वैल्यू सिस्टम्स की बातें करते हैं कि कहाँ है, बट कहीं ना कहीं तो गैप आया ना. धर्म शिक्षा का सब्जेक्ट जो कॉलेजेस और स्कूल्स में पढ़ाया जाता था उसे कंप्यूटर और एनवायरमेंटल साइंसेस ने ले लिया, यू नो. तो इसीलिए हम अपनी जब संस्कृति से दूर हो गए तो उसका बहुत ज्यादा बड़ा कारण हम स्वयं हैं, हम खुद हैं. सो जब हमने स्पिरिचुअल क्वेश्चन की बात करी, फिजिकल क्वेश्चन की बात करी, तो लेटेस्ट इज द एडवर्सिटी क्वेश्चन. नाउ व्हेन आई टॉक ऑफ एडवर्सिटी, व्हाट डज इट से? इट सेज कि आप में कितनी क्षमता है अपने, जब आपके लाइफ में कोई प्रॉब्लम आया उसको आपने डील कैसे किया, कितनी. और इसी में आपने एक टर्मिनोलॉजी सुना, टर्म सुना होगा, रेजिलियंस. रेजिलियंस वो एबिलिटी है एक इंसान की जो उसको बाउंस बैक करती है जब एक इंसान की लाइफ में कोई मुश्किल हालात आए, किसी का डेथ हो गया फैमिली में, कोई परेशानी आ गई, यू नो, स्ट्रेस आ गया, एक्सीडेंट हो गया, कुछ हो गया, तो उस पर कितनी उस व्यक्ति में क्षमता है कि वो वापस उसी स्टेज पे नॉर्मल सिचुएशन में आया. अब कईयों का अपने दोस्तों के साथ झगड़ा हो जाता है तो उनको दो दिन लगते हैं ठीक होने में, कहीं कहते हैं 5 मिनट में ही छोड़ो यार,
तो ये रेजिलियंस ही है कि अगर आपने एक स्ट्रेसफुल इवेंट को एनकाउंटर किया तो एडवर्सिटी क्वेश्चन क्या जताता है, ये एक इंसान के उन करेक्टरिस्टिक्स की बात करता है, उन एबिलिटीज की बात करता है जहाँ पे वो वापस नॉर्मल पोजिशन पे कितनी जल्दी आते हैं और कितनी जल्दी अडेप्ट करते हैं अपने आप को सही मायने में एनवायरमेंट के साथ, तो ये वो दर्शाता है। तो आपके सारे पैरामीटर्स जो हैं, चाहे वो स्पिरिचुअली एसोसिएटेड हों, ज्यादातर लोग क्या सोचते हैं कि जब एडवर्स सिचुएशंस आई हैं लाइफ में, यू नो विपत्तिपूर्ण सिचुएशंस आई हैं लाइफ में, एडवर्सिटी विपत्ति को ही बोलते हैं, यू नो विपत्ति को ही बोलते हैं एडवर्सिटी, तो विपत्ति जब जिंदगी में आ गई तभी हमें भाई भगवान की तरफ जाना है, या हमें सुपर पावर से कनेक्टेड होना है, या फिर हमें यू नो मेडिटेशन में जाना है। नॉट एट एवरी स्टेज ऑफ टाइम, यू नो नॉट एट एवरी स्टेज ऑफ लाइफ, बट दिस इज एडवर्स सिचुएशंस तो बचपन से बच्चे भी फील कर रहे हैं, माँ बाप अपने तरीके से फील करते हैं, अध्यापक गण अपने तरीके से एडवर्स सिचुएशंस में विपत्तियां फील करते हैं, तो लाइफ तो एक चैलेंज है, लाइफ है तो चैलेंज है तो लाइफ है, यू नो यू हैव टू अडैप्ट योरसेल्फ टू द सिचुएशंस, तो उसी के हमें काम करना है। तो जब हम ये सारी, अब हमें क्वेश्चंस का पता चल गया, यू नो तो इन क्वेश्चंस की इम्प्लीमेंटेशन की अब मैं बात करूंगी। जब मैंने बात की नो थॉट बिलोंग्स टू यू, अब मैं कहती हूँ कि सब कुछ आपके यहाँ है, आपको बदलना है, यू नो ये बहुत ही सिंपल वे में समझने वाली बात है जो मैं आपसे करने वाली हूँ। यू नो मैं कह रही हूं आपसे कि आपके ही माइंडसेट पे डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से अपनी लाइफ को जिएंगे, खुश होकर या दुखी होकर, तो वो थॉट प्रोसेस भी तो आपका है। पर दूसरी तरफ मैंने बात कर दी कि आपका कोई थॉट ही नहीं है, नो थॉट, जो भी सोच आपके अंदर आ रही है वो आपकी नहीं है, बिल्कुल नहीं है। मैं इस चीज को बिल्कुल मानती हूँ, क्योंकि जब बच्चा पैदा होता है तो वो एक पूरे एनवायरनमेंट से घिरा हुआ होता है, आपकी कल्चरल बैकग्राउंड, आपकी सोशल बैकग्राउंड, आपके पेरेंट्स का नाम, आपके पेरेंट्स का स्टेटस, ये सब आपके थॉट प्रोसेस को बनाता है। आपकी अपब्रिंगिंग, आपका कल्चर कैसा है, आपका वैल्यू सिस्टम कैसा रहा है। अगर हम चाहते हैं हमारे बच्चों में अच्छे संस्कार रहें, अच्छे वैल्यू सिस्टम रहे, तभी एक माँ को भी जब वो प्रीनेटल स्टेज में होती है, जब वो गर्भवती होती है, तो उसको बोला जाता है अच्छा खाओ, अच्छा देखो, अच्छा सुनो। क्यों? क्योंकि हमारे शास्त्रों के अकॉर्डिंग एक बच्चे में 16 संस्कार होते हैं, जिसमें से 8 संस्कार जो हैं वो बच्चे को माँ के गर्भ में मिलते हैं, और 8 संस्कार ऐसे हैं जो बच्चा इस जीवन में जब आता है फुल अपने फंक्शनिंग के साथ, प्रॉपर बॉडी फंक्शनिंग के साथ, तो वो अपने एनवायरमेंट से लेता है, यू नो, और वो थॉट प्रोसेसेस ही हैं एनवायरमेंट के। अगर किसी फैमिली में आपने सेकुलर सोच सिखानी है तो आप बच्चे को क्या कहेंगे, यू नो कि सबको प्रणाम करो और सारे रिलीजन्स बराबर है। जहां पे नहीं सिखानी आप, वहां पे ऐसी बातें करेंगे कि अरे वो तो ऐसा है, वो तो उस कम्युनिटी से बिलोंग करता है। वो थॉट प्रोसेस अपने आप कैसा बना, यू नो थॉट प्रोसेस अपने आप कैसा बना। सो व्हेन आई टॉक ऑफ दिस, then I say that no thought belongs to you. आपका thought आपका environment बनाता है। और जब हम इसकी बात करते हैं God willing, अब जब हमारा वातावरण, हमारी सोच तो बाहर के वातावरण ने बनाई, तो बहुत महज दफा ऐसा होता है कि हमारी जिंदगी में जो भी विपत्तियां आ रही हैं, आपदाएं आ रही हैं, और या जो भी situations आ रही हैं, हम कह देते हैं अरे ये तो भगवान की मर्जी थी, और हम उस पर खुद पे काम नहीं करते, you know? हम खुद पे काम नहीं करते क्योंकि हमारे अंदर समझ नहीं है इन सारी इंटेलिजेंस को लेकर कि एक ह्यूमन बीइंग कितना पावरफुल है। 100 में से अगर मैं आपको बताऊं, आप चौंकने रह जाएंगे कि एक इंसान अपना दिमाग सिर्फ 4-5% यूज कर रहा है। अगर वो 7% भी तक भी फंक्शनिंग तक उसका ब्रेन पहुंच जाए, वो ब्रैकल्स क्रिएट कर सकता है, यू नो। So, हम अपने थॉट पे ही काबू नहीं पाते, क्यों? क्योंकि हमारे ऊपर एनवायरमेंटल एस्पेक्ट्स बहुत ज्यादा है। फिर हम इसके साथ भी एक कहानी जुड़ी हुई है, जब हम गॉड विलिंग की बात करते हैं कि पहले पहले जमाने में हमारा जो देश था वो सोने की चिड़िया कहलाता था,
बड़ा ही पैसा था, लोग आराम शुदा जिंदगी जी रहे थे, तो बड़ी आराम जिंदगी थी उनकी। तो उन्होंने, किसी ने उनसे पूछा कि और क्या चल रहा है आपकी जिंदगी में, सब सही है? हाँ भाई। और वो काम करते नहीं थे क्योंकि लेजी हो गए थे, बिकॉज दे हैव एवरीथिंग एट देयर डिस्पोजल, सब कुछ उनके पास था, तो वो काम ही नहीं करते थे, वो अपने ऊपर भी काम नहीं करते थे। तो वो उनसे किसी ने पूछा कि भाई तुम काम वाम नहीं करते? हाँ यार सब कुछ तो है। ये लेजी होने की वजह से उन्होंने ये टर्म इजाद कर दिया कि अरे सब भगवान की मर्जी। सो बहुत सारे लोग हैं जो वो खुद पे काम तो नहीं करना चाहते, बट हर चीज को, हर इंसिडेंट को लाइफ की वो बोल देते हैं भगवान की मर्जी है। लेकिन अगर आप इस चीज में सोचते हैं, इस चीज पे रहते, शक्ति तो है, देखिए 100% में से 99% श्री कृष्णा ने भी, भगवान श्री कृष्ण ने भी गीता में कहा है कर्मण्येव तव अधिकारस्तु। अगर आप कर्म ही नहीं करेंगे तो कर्म के फल की इच्छा तो बहुत दूर की बात है, फल कहाँ मिलेगा आप? तो ये सोच लेना कि जो भी हो रहा है, जो भी नहीं हो रहा है, यू नो बिलीविंग गॉड दैट, अगर कोई आपकी जिंदगी में कोई चीज हुई नहीं, आपने बोल दिया कि ये भगवान जी की मर्जी थी, उसी की वजह से नहीं हुआ, तो ये प्योरली एक बैड ट्रिक है, माइंड इट। बिकॉज काफी लोगों को यू नो उन्होंने इम्प्लीमेंट ही नहीं किया, उनके देवर अवेयर कि उनके अंदर इतनी सारी इंटेलिजेंस भरी से वो भरे हुए हैं, लेकिन वो खुद पे काम ही नहीं करना चाहते, तो बैड ट्रिक क्यों होगा ये? क्योंकि हर चीज फिर ऊपर किस्मत के हवाले कर देना या भगवान के ऊपर कर देना। तो मैं ये कहना चाहूंगी, यहाँ पे सिग्निफिकेंस आता है इन सारे इंटेलिजेंस क्वेश्चंस जो मैंने आपको बताया है, क्वेश्चंस का इम्प्लीमेंटेशन का। नाउ यू नो हाउ दीज क्वेश्चंस प्ले अ वेरी वेरी सिग्निफिकेंट रोल इन योर लाइफ। सो यू आर द वन, तुम लोग ही एक हो जो अब जिसको पता है कि मेरा रिमोट कंट्रोल मेरे हाथ में, मुझे कैसे काम करना है, कहाँ पर मेरे पास कंप्यूटर है, कीपैड मेरा है, मुझे कौन सी की कब दबानी है, ये तुम्हारे हाथ में होना चाहिए ना, ये किसी और के हाथ में थोड़े ना होना चाहिए। तो तुम, ये तुम पे डिपेंड करता है कि आपने किस थॉट को अपने अंदर जाने देना है, घर करने देना है या नहीं करने देना, यू नो। सो दैट विल लीड यू टुवर्ड्स दैट पाथ ऑफ हैप्पीनेस। सो उसके लिए अगर आप चाहते हैं आपके जीवन में वैसी चीजें आए, तो मेडिटेशन लेकर आइए, क्योंकि ध्यान होगा तो अवेयरनेस होगी, सेल्फ अवेयरनेस आएगी, यू नो, इट विल हेल्प यू इन बिकमिंग मोर अवेयर अबाउट योर स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस को जान पाएंगे, और अपने आप को खुद जान पाएंगे, और यू कैन मूव टुवर्ड्स अ वे ऑफ, यू नो, व्हाट डू यू कॉल दैट, डी अटैचमेंट, अटैचमेंट से डी अटैचमेंट। आप अपने सारे कर्तव्य करेंगे लेकिन अटैच होके नहीं, डी अटैच होके, क्योंकि अगर कल को उसका वापसी भी आपको नहीं मिलता आपके कर्मों का, तो आप निराशावादी नहीं होंगे, आप बोलेंगे वो तो मेरा कर्तव्य ही था, मैंने किया, कोई बात नहीं, आई एम वेरी प्राउड ऑफ इट कि मैंने वो चीज करी है, राइट। सो देन कम्स, इफ यू चेंज द वे यू लुक एट थिंग्स, द थिंग्स यू लुक एट चेंज। इसका क्या मतलब है? अगर आप चीजों को देखने का नजरिया बदल देंगे, जो आपका नजरिया है, तो जो अपने आप चीजें चेंज नहीं भी हो सकती थी, वो अपने आप को आपके बदलाव बदलती हुई नजर आएंगी। जो आप देखना चाहते हैं उसी सौंदर्य में आप उसको देखेंगे, क्योंकि आपने वो चेंज पहले अपने अंदर एक्सेप्ट कर ली कि नजरिए को, अपने नजरिए, इसका सिंपल सा एक क्रक्स है कि अपने नजरिए को बदलिए, यू नो, यू नीड टू वर्क ऑन योर मेंटल थिंकिंग फर्स्ट। एंड जो बहुत सारे हमने सफल लोग देखे अपनी जिंदगी में, वो यू नो ये नहीं सोचते कि हमारे जिंदगी में कितने चैलेंजेस हैं, कितने रोड़े डाल दिए लोगों ने भाई मेरी जिंदगी में, बल्कि वो उन्हीं से अपना मकान बना लेते हैं। सो द मोस्ट सक्सेसफुल पीपल सी एडवर्सिटी नॉट एज अ स्टम्बलिंग ब्लॉक, बट एज अ स्टेपिंग स्टोन टू ग्रेटनेस, कि मुझे उससे निकलना कैसे है, मुझे क्या करना है, मेरे अंदर वो वैल्यू सिस्टम, यू नो, मेरे अंदर वो करुणा कि मुझे दूसरों का करना है, यू नो, वो अपने आप आ जाएगा, वो इच्छा अपने आप आ जाएगी। तो उसके लिए इन सब सारे क्वेश्चंस का समझ होना और उनको आपने कहाँ पे इम्प्लीमेंट करना है, यही तो सबसे बड़ा चैलेंज है, यू नो। देन इस सबसे आपके पॉजिटिव आउटकम्स क्या होंगे, आप बेटर डिसीजंस ले पाएंगे, आपका दिमाग अपने सही
पोजीशन पे रहेगा, आपका हार्ट रेट स्लो डाउन रहेगा, आप पैनिक नहीं होंगे, आप एंशियस नहीं होंगे, आप इजीली चीज़ों को लेंगे और काम होकर अपने काम करेंगे और पॉजिटिव एनर्जी रहेगी, हेल्दी फील करेंगे, कॉन्फिडेंट रहेंगे और जब ये सारी चीज़ों से आप संपूर्ण होंगे तो अपने आप दूसरों के लिए भी वो करेंगे जो आप चाहते हैं कि आपके अंदर है वो दूसरों तक तो पहुंचे। आप किसी को नाराज देखना ही नहीं चाहेंगे, आप किसी को दुखी देखना ही नहीं चाहेंगे। यू विल ऑलवेज बी वर्किंग ऑन एवरीवन्स हैप्पीनेस। यू नो नाउ टुडेज टेक अवे इज यू हैव टू इंट्रोस्पेक्ट। आपको अपने अंदर झांक के देखना पड़ेगा कि आप कहाँ स्टैंड करते हैं, क्या क्या चीज़ें हैं जो आपको परेशान करती हैं और उनके साथ आपने डील कैसे करना है और उसमें आप कौन से क्वेश्चन में फिट होता है आपका वो सोच, कौन से इंटेलिजेंस में या कौन से क्वेश्चन में आपका वो सोच फिट होता है, ये आपको तय करना है और उसके अकॉर्डिंग फिर आपको काम करना है। कि आपको स्ट्रैटेजीज अपनानी है या स्किल्स अडॉप्ट करने हैं। बट अगर आपको ये सब चीज़ें पता होने के बाद भी आपको पता ही नहीं है कि आप अपनी जिंदगी में एक चीज करनी है तो उसके लिए एक्शन लेना है तो नथिंग कैन वर्क। देन उसके लिए आपको सबसे पहले खुद को जानना इम्पोर्टेंट है, बिकॉज नोइंग योर सेल्फ इज द बिगनिंग ऑफ ऑल विजडम। विजडम कहाँ से आएगी? सिर्फ पढ़ के बात नहीं बनेगी, आपको अपनी नॉलेज को विजडम में कन्वर्ट करना पड़ेगा, वाइस होना पड़ेगा आपको, जेनरस होना पड़ेगा लोगों को लेकर, आपको वो अगर हम चाहते हैं लोगों में सोशल स्किल्स अच्छे हों तो आपके अंदर भी वो सहानुभूति होनी चाहिए, वो एम्पैथी होनी चाहिए दूसरों को लेकर, काइंडनेस होनी चाहिए। ये सारे वैल्यूज ही हैं, ये सारे वैल्यू सिस्टम में हमारे संस्कारों में आते हैं, यू नो। सो वही आप देखिए कितनी फ्लरिश्ड फैमिलीज होंगी, कहाँ आपके अंदर एनवी आएगी? आप तो कहेंगे कि मैं बढ़ाऊँ और भी आगे बढ़े और भी आगे जाए, तो कैसा ये आप एक बार इमेजिन करके देखें कितनी सुंदर कितनी खूबसूरत होगी वो दुनिया जिसमें सब लोग खुश हैं। हम क्यों देखना चाहते हैं लोगों को दुखी, है ना? हम नेगेटिव कोई बात होती है उसकी तरफ कितनी जल्दी भागते हैं और हमारे लिए ये एक्सेप्ट करना कितना मुश्किल है कि कोई कितना अच्छा भी हो सकता है। हम अच्छाई को किससे जोड़ देते हैं कि अरे इसको कोई काम होगा, यू नो इसको कुछ काम होगा, ये मतलब होगा, ये इतना मीठा इंसान है रसगुल्ले की तरह। हम करेले जैसे लोगों को तो एक्सेप्ट कर लेते हैं कि वो बुरे हैं, लेकिन मीठे लोगों को हम बोल देते हैं कि निगल जाएगा मीठा, इतना मीठा मत बन। अरे हम पॉजिटिव चीज़ों को लेकर कैसे हैं जिंदगी में? सो ये कहाँ पर इफेक्ट करती हैं ये चीज़ें? इमोशनल क्वेश्चन को दर्शाती हैं, आपके स्पिरिचुअल क्वेश्चन को दर्शाती हैं, यू नो। देन यू कैन से गुड बाय टू स्ट्रेस फाइनली, एंड देन life is all full of strengths and so many good things around. And now your assignment, your takeaways, you need to introspect today. Aaj baithe 10 minute 5 minute aur khud se poochein ye sawal, you know, or that's it. Thank you so much. Thank you very much, ma'am. Aapke I think we are all in a state of 1 minute pause right now. I hope मैं जो convey करना चाह रही थी वो कुछ हद तक convey हुआ। मैंने बहुत ही simple चीज़ों को इसमें लिया है, live examples ली हैं life की। यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा intelligent लोग बैठे हैं और जितना भी मेरे को थोड़ा बहुत पता था इस perspective के बारे में, इस topic के बारे में मैंने आपसे share किया है। I hope it is going to give you a little benefit in future if you adopt little strategies. Thank you. Thank you very much, ma'am. अभी शायद किसी technical problem की वजह से मैं left हो गया था। आपने जो जिस pathway को लेके discuss किया ही नहीं, मुझे पूरा विश्वास है कि सभी participants इस पैथवे के जरिए जो हैप्पीनेस है उसको, जो स्टेट ऑफ माइंड है हैप्पीनेस का, उसको अचीव करने की दिशा में आगे बढ़ पाएंगे और ना सिर्फ स्वयं आगे बढ़ेंगे बल्कि जो हमसे हमारी सराउंडिंग्स में जुड़े हुए जो लोग हैं उनको इस पैथवे के माध्यम से हैप्पीनेस की तरफ बढ़ने के लिए, हैप्पीनेस को अचीव करने के लिए